दोपहर की तेज धूप में एक मेहनती किसान खेत में काम कर रहा था। तभी उसने देखा एक प्यासा कुत्ता पास ही खड़ा है। किसान ने बिना सोचे अपने घड़े से उसे पानी पिला दिया। रात हुई, किसान घर के बाहर नंगे पांव खड़ा था। अचानक जमीन पर एक सांप उसकी ओर बढ़ने लगा। तभी वही कुत्ता जोर से भौंका। किसान रुक गया और बड़ा खतरा टल गया। कुत्ते के लिए लाइक सब्सक्राइब तो बनता है।